हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सीतू पटेल टिप्स फॉर वुमेन। और फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे खांसी और खांसी के साथ जो कफ होता है उसका इलाज आप छोटी इलायची के साथ कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। फ्रेंड्स, सर्दी जुकाम के साथ ही खांसी कई लोगों को होती है, लेकिन कई लोगों को सर्दी जुकाम ना होने के बाद भी खांसी होती है। और कफ वाली खांसी के लिए आज हम प्रयोग बताने जा रहे हैं। छोटी इलायची के दाने आपको लेने हैं और उतनी ही मात्रा में आप सौंठ लेकर इसको पीस लीजिए। पीसने के बाद इसमें चौथाई चम्मच आपको शहद मिलाना है और इस सब चीज़ों को मिलाकर आपको 3 दिन तक रेगुलरली आप इसे थोड़ा सा चाट लीजिए। इससे आपकी जो तेज़ खांसी, मतलब जो बहुत तेज़ी से आपको खांसी आती है, वो कम हो जाएगी। और इसके साथ ही जो कफ़ वाली खांसी में जो कफ़ आता है वो भी पतला होकर निकल जाएगा। फ्रेंड्स, ये प्रयोग काफ़ी ज़्यादा कारगर है और इससे आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलेगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आएँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।